अजय जी आपके लिए शायरी है, ज़रा ध्यान सुनिएगा। बड़े ही प्यार से आपके लिए बनाया है। शायरी की एक भी लाइन पसंद आए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए बिना देर के शायरी को स्टार्ट करते हैं। हर पल मोहब्बत करने का वादा है तुमसे, हर पल मोहब्बत करने का वादा है तुमसे, हर पल साथ निभाने का वादा है तुमसे। कभी यह मत सोचना कि हम तुमको भूल जाएंगे, कभी यह मत सोचना कि हम तुमको भूल जाएंगे। ज़िंदगी भर साथ चलने का वादा है तुमसे, ज़िंदगी भर साथ चलने का वादा है तुमसे। सुकून मिलता है जब तुमसे बात होती है, सुकून मिलता है जब तुमसे बात होती है। हज़ारों रातों में वो एक रात होती है। निगाहें उठाकर जब देखते हो मेरी तरफ, निगाहें उठाकर जब देखते हो मेरी तरफ, मेरे लिए वही पल पूरी कायनात होती है, मेरे लिए वही पल पूरी कायनात होती है। मैं दिल हूँ तुम सांसें हो मेरी, मैं दिल हूँ तुम सांसें हो मेरी, मैं जिस्म हूँ तुम जान हो मेरी। मैं चाहत हूँ तुम इबादत हो मेरी, मैं नशा हूँ तुम आदत हो मेरी, मैं नशा हूँ तुम आदत हो मेरी। कितना प्यार करते हैं तुमसे काश तुम यह जान लो, कितना प्यार करते हैं तुमसे काश तुम यह जान लो। तुम ही हो ज़िंदगी मेरी, यह बात मेरी मान लो। तुमको देने को कुछ नहीं पास हमारे, तुमको देने को कुछ नहीं पास हमारे। बस एक जान है जब चाहे मांग लो, बस एक जान है जब चाहे मांग लो।